हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं वन प्लस 6T को। तो चलिए अनबॉक्स करते हैं। जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं, मेरे हाथों में वन प्लस 6T का डब्बा है जो कि सील्ड पैक है। और अब मैं इसे ओपन करने जा रहा हूँ। जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं, ये एक्साइटमेंट से भरा मोमेंट है। जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं, इसके अंदर ये मेन वन प्लस 6T डिवाइस है, जो कि वन प्लस 6T के अंदर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, इसलिए ये लोगो दिया गया है। कुछ इस पर कुछ वार्निंग्स वगैरह है, वो हम बाद में देखेंगे। ठीक है, अभी इसको डिवाइस को निकालते हैं और आपको एक क्लोजअप लुक देते हैं। वन प्लस 6T के अंदर ड्रॉप नोच डिस्प्ले आती है। और जैसा कि अभी ये बैक पैनल है, तो ये 256 GB रोम वाला वेरिएंट है, जो कि मिडनाइट ब्लैक में आता है। ये मिरर ब्लैक वाला नहीं है, क्योंकि वो आता नहीं है 256 GB वेरिएंट में। ये मिडनाइट ब्लैक वेरिएंट में मैटी फिनिश आता है। जैसे कि अब आप देख पा रहे होंगे, इसका बैक टेक्सचर मैटी फिनिश होता है। तो चलिए इसको साइड करते हैं और अगले कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं, जो कि डब्बे के अंदर इंक्लूड है। तो इसके अंदर ये एक गत्ता टाइप कुछ आता है। तो जैसे चलिए ये इसको खोल के देखते हैं। ओह वाह, इसके अंदर है एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर। ओके, इसके अंदर कुछ एक और गत्ता टाइप कुछ है। तो चलिए इसको भी ओपन करके देखते हैं क्या है इसके अंदर। चलिए खोलते हैं। लेट्स सी व्हाट क्या मिलता है हमें इसके अंदर। चलो खोलते हैं। लगता है कुछ नहीं है अब तो। इसके अंदर ये कुछ फाइल्स हैं, जो कि देखते हैं क्या क्या है। ये फर्स्ट है, जो कि सिम इजेक्टर टूल आता है, देख सकते हैं आप। जैसा कि चलो इसको साइड करते हैं और नेक्स्ट चीज़ की तरफ बढ़ते हैं। ये यूजर मैनुअल है वन प्लस 6T की, देख लीजिए। चलो देखते हैं। कुछ वैसे कुछ ख़ास होता नहीं है यूजर मैनुअल्स में, कौन पढ़ता है, सब डायरेक्ट चलाते हैं। साइड करते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट चीज़ की तरफ बढ़ते हैं। ये कुछ इंटरेस्टिंग लग रहा है। वाओ, द अनलॉक द स्पीड। जैसा कि वन प्लस ने एडवर्टाइज किया था अपने फिंगरप्रिंट सेंसर का, जो कि है इन डिस्प्ले की, ये सबसे फास्टेस्ट है। और अब हम इसके अंदर कुछ और भी दिया हुआ है वन प्लस 6T डिवाइस को लेकर, जो कि मेन हाईलाइट इसमें है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि इसमें हाईलाइटेड है। चलो इसको भी साइड करते हैं और देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। ये कुछ कमेंट्स वगैरह लिखे हुए हैं वन प्लस की तरफ से, जिस लाइक की वार्निंग आई एम ए फ्लेक्सिब किलर वगैरह कुछ है ना। और ये अपना ट्रांसपेरेंट बैक कवर, काफ़ी अच्छा बैक कवर है, सॉलिड है। चलिए नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। ये कुछ इनविटेशन लेटर है। चलो देखते हैं ये किस चीज़ का इनविटेशन लेटर। चलो इसको खोलते हैं, देखते हैं। चलो मैं थोड़ी मशक्क़त कर पा रहा हूँ। ये चिपका हुआ है, वैसे डायरेक्ट ओपन होने वाला नहीं है। तो चलो इसको खोलते हैं। ओके, तो अब ये खुल चुका है। जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो, इसके अंदर कुछ लेटर टाइप कुछ हैं, जो इनविटेशन लेटर है वन प्लस की तरफ से, जो कि हमें पेट ने भेजा है। ये आप रोक के पढ़ सकते हैं क्या है, क्यों है। मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। तो अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं, जो कि है टेस्ट चार्ज, वन प्लस 6T का टेस्ट चार्ज। तो पहले हमें ये देख पा रहे हैं, ये है टेस्ट चार्ज केबल, जो कि इसकी टाइप C आती है। और नेक्स्ट, जो कि अब की बार वन प्लस 6T में हेडफोन जैक हटा दिया गया है, इसलिए ये डोंगल दी गई है USB टाइप 2 टू 3.5mm जैक वाली, जैसा कि अभी आप देख पा रहे होंगे, है ना। एप्पल की तरह वन प्लस ने भी अब की बार हेडफोन जैक हटा दिया। और ये है अपना अडेप्टर टेस्ट चार्ज का,
जैसा कि अभी आप इस पे देख पा रहे होंगे, ये 5 वोल्ट 4 एम्पियर पे काम करता है, देख लीजिए अच्छे से। और इधर अपनी टाइप सी केबल लिखती है, वन प्लस की ब्रांडिंग है ही, डैश लिखा हुआ है इसके ऊपर। तो चलिए इसको साइड करते हैं, इसको देख लीजिए डब्बे के अंदर कुछ और कुछ नहीं है। चलो इसको साइड करते हैं, अब आते हैं अपने मेन वन प्लस 60 मोबाइल के ऊपर। तो चलिए इसको फर्स्ट बूट अप करते हैं, ये वन प्लस 60 को फर्स्ट बूट करते हैं। बूट हो रहा है अभी। चलो अभी ये बूट हो चुका है, इसको कुछ सेटअप करते हैं, फिंगरप्रिंट को सेटअप करते हैं। ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, तो थोड़ा टाइम लेगा। वैसे वन प्लस ने एडवर्टाइज किया है कि ये औरों से काफ़ी ज़्यादा फास्टर हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एडवर्टाइज किया था वन प्लस 60 को लेकर वन प्लस ने, कि अनलॉक द स्पीड वगैरह बहुत सी चीज़ें। चलो अभी ये सेटअप हो चुका है, तो नेक्स्ट करते हैं। आप चाहे तो अनोदर भी फिंगर लगा सकते हैं, जैसा कि देख पा रहे होंगे। ये कुछ गूगल असिस्टेंट को लेकर हैं, चलो एग्री कर देते हैं। चलो ओके, वीडियो पूरा हो चुका है, तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।